खांसी के कॉमन कॉज। नमस्ते, मैं डॉक्टर पूजा नायर, कंसल्टेंट फिजिशियन, मुंबई। इन्फेक्शन, जुकाम, फ्लू या निमोनिया। एलर्जी, धूल, फूलों के पॉलन या पालतू जानवरों के बाल। लंबे समय तक समस्याएं, अस्थमा, गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स रोग GERD या स्मोकिंग से संबंधित समस्याएं। एनवायरमेंटल कारण, धुआं, पोल्यूशन या सूखी हवा। क्या आपकी खांसी एलर्जी, इन्फेक्शन या जलन से है? अधिक जानकारी के लिए www.mymedisage.com पर जाएं।